इसमें ये आ रही है आवाज़। हाँ, इसमें या तो ये सर्विस नहीं है, मुझे दिख रही है कि इसकी जो है अच्छी सी निकाल के सफाई कर देते हैं। इसके इस तरीके की जो आवाज़ कर रहा है, ये जो आवाज़ यहाँ से जो हाइड्रोलिक लगे रहते हैं वो जाम हो जाते हैं यहाँ ये से। पूरे सर्विस मांग रहे हैं ये सिर्फ सर्विस नहीं, ये सर्विस नहीं, ये चेंज ही होते हैं, ये सील्ड होते हैं तो ये चेंज ही होंगे। यहाँ से ये जो दो हाइड्रोलिक लगे, यहाँ से ये कवर ही हट जाएगा और दो ये जो हिंज में फंसे हैं, एक इधर फंसा है लेफ्ट और एक राइट, ये दोनों यहाँ से चेंज होएगा और ये चेंचे की आवाज़ बंद हो जाएगी। जाता है ठीक है, इसी तरीके से ये वाला अपने आप ही ठीक। अब चींची बंद।